रेलवे के बंद पड़े फाटक को खोलने की मांग को लेकर ज्ञापन सौंपा गया। धौलपुर जिले के नाईपुरा गांव के ग्रामीणों ने रेलवे फाटक नंबर 8 को पुनः खोलने की मांग को लेकर जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा। गांव के निवासी अरविंद ने जानकारी देते बताया कि नाई का पूरा गांव के पास पहले से एक छोटी लाइन का फाटक था, जिससे ग्रामीणों का आवागमन सुगम रहता था, लेकिन गंगापुर सिटी तक रेलवे की बड़ी लाइन बन जाने के कारण यह फाटक बंद कर दिया गया। फाटक बंद होने से गांव वासियों व शहर व आसपास के क्षेत्रों में जाने में काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। ग्रामीणों ने जिला कलेक्टर से निवेदन किया कि गेट नंबर 8 के फाटक को पुनः खोला जाए ताकि आवागमन सुचारू रूप से हो सके। स्थानीय निवासियों का कहना है कि फाटक के बंद होने से छात्रों, किसानों, कामकाजी लोगों को लंबा रास्ता तय करना पड़ता है, जिससे समय और संसाधन दोनों बर्बाद होते हैं। ग्रामीणों ने उम्मीद जताई है कि जिला प्रशासन जल्द से जल्द समस्या का समाधान करेगा, जिससे उनकी दैनिक समस्याओं का निवारण हो सकेगा। HP लवानिया, धौलपुर, समाचार 24। नाम कुलदीप है। मैं गांव नाईपुरा से हूँ। हमारा जो छोटी लाइन वाला पहले वाला फाटक था वो बड़ी रेलवे के कारण वो बंद कर दिया गया है, और रेलवे को उस पार हमारा पहले से 12वीं तक स्कूल है, जिसको जाने के लिए हमारे बच्चों के लिए आने जाने का रास्ता बंद कर दिया गया है। हम परेशान हैं और उधर जाने के लिए रास्ता नहीं है। कृपया कलेक्टर साहब से निवेदन है कि हमारा उस रास्ते को जारी रखा जाए ताकि हमें आने जाने में दिक्कत ना हो। मेरा रास्ता है।